निसार भाई हैं, ये डेंटिंग पेंटिंग का काम भी करते हैं और पूरा गाड़ी जो है ये अभी खुद पेंट करेंगे। और जितना भी इसमें पार्ट्स है इंजन को छोड़ के इंजन बफिंग होगा और ये बॉडी जो है ये बॉडी पैनल पूरा एक कलर में होगा। निसार भाई कुछ बताइए क्या क्या करने वाले हैं? ये अपना जो ग्रीन बताया वो ग्रीन होगा। अच्छा। चक्का वगैरह सिल्वर हो जाएगा। अच्छा। जहाँ काले का काम होता है काला हो जाएगा। अच्छा। उसके बाद क्लियर करके दूंगा। इसमें क्लियर कोट भी लगाना पड़ेगा क्या? कलर दिखाइएगा उसके बाद बताऊंगा कौन सा क्लियर। इसमें मेटेलिक कैंडी ग्रीन लगेगा थिनर के साथ। थिनर और जो हार्डनर है वो साथ में हम लोग लेके आए हैं, उसी पेंट को आपको लगाना है। और ये जो सीट है आपके हिसाब से कैसा रखना है? सिंगल सीट लगाएंगे या स्प्लिट सीट रखेंगे? सिंगल सीट। सिंगल सीट रखेंगे। अच्छा, आपके पास बना सकते हैं आप? नहीं भैया वो हम लोग ठीक है, फिलहाल आप बन जाएगा। भैया आपका नाम? विश्वकर्मा। अच्छा, विश्वकर्मा भाई बोल रहे हैं कि सिंगल सीट भी बन जाएगा, लेकिन फिलहाल हम लोग पेंटिंग हमारा मेन काम है, वो काम हो जाए उसके बाद में फिनिशिंग टच होता रहेगा। निसार भाई एक और चीज़ है, ये जो है इसको आपको खोलना पड़ेगा या इसको कैसे बनाइएगा? ये तो बहुत मतलब ज़्यादा डैमेज हुआ है, अगर पेंट करने टाइम में पेंट यहाँ पकड़ेगा नहीं तो आप क्या करेंगे इसके लिए? उसके लिए दिक्कत नहीं है, वो खुल जाता है, सब स्क्रू सिस्टम है। अच्छा, मैं खोल दूंगा उसको। ठीक है। ठीक है निसार भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, काम शुरू कीजिए। अभी हम इसमें एक पुट्टी का एक कोट लगा चुके हैं और आप देख सकते हैं ये कितना स्मूथ हो गया है, बहुत ही नीट दिख रहा है। इसमें जितने भी डेंट्स थे वो सब निकाल चुके हैं। और यहाँ पे एक प्लास्टिक का एक जाली होता है, वो भी हम निकाल चुके हैं। यहाँ पे मेटल का जाली लगाने वाले हैं और फिट एंड फिनिश तो बहुत बढ़िया है। पुट्टी का कोट भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है, आप देख सकते हैं, बहुत ही सही हुआ है ये काम। अब इसमें एक बेस कोट लगेगा, उसके बाद उसके ऊपर एक पेंट का एक कोट चढ़ेगा। इसको उतार देना।
अभी हम मेज़रमेंट ले रहे थे कि ये जो फ्रंट मडगार्ड है ये फर्स्ट जनरेशन सीरीज़ 1 विजय सुपर का है और हम इसको विजय सुपर सीरीज़ 2 में लगा रहे हैं। तो इसके मेज़रमेंट लेने टाइम हमें ये पता चला कि इसमें का जो हॉर्न का ये नोज़ है, नोज़ काउल बोलते हैं, इसमें इसका डिज़ाइन और इस मडगार्ड का डिज़ाइन मैच नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं ये जब यहाँ फिट होगा तो यहाँ जो ये नीचे का एलिमेंट है, ये एलिमेंट ये इसको मडगार्ड को फिट होने से रोक रहा है। तो अब हम इसका सलूशन ये है कि हमें इस मडगार्ड का जो ये लोअर पोर्शन है उसको मैच करने के लिए नोज़ के लोअर पोर्शन को निकालना पड़ेगा। तो इससे ये मैच हो जाएगा और ये आसानी से फिट हो जाएगा ऐसे।